नमस्कार दोस्तों, अजय मैकेनिक। आज हम बताएंगे मेरे दोस्त, मेरे सामने एक बाइक है डिस्कवर और इसमें प्रॉब्लम आ रही है। बाइक चलाने पर कटर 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 आवाज़ आती है। उस आवाज़ को कैसे सही करना है उसके विषय में हम आपको पहले आवाज़ सुनाते हैं, फिर कैसे सॉल्व करते हैं वो आपको दिखाते हैं। तो मेरे दोस्त पहले हम इसको चला के दिखाते हैं। मेरे दोस्त देखिए, आवाज़ आने लगी है थोड़ा थोड़ा। हम आपको थोड़ा सा आइडिया देते हैं। देखो किस तरीके से आवाज़ है। मेरे दोस्त, एक साउंड है इंजन का, एक साउंड है कटर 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 आवाज़ करता। मेरे दोस्त देखिए, आवाज़ अब आ रही है थोड़ा सा। मेरे दोस्त देखिए, चैन कवर में कहीं पर भी टच होने का नहीं निशान है, या कहीं से भी यानी रगड़ने का निशान, कहीं से कुछ भी ऐसा है नहीं। पूरे चैन कवर में लगता था जैसे चैन कवर रगड़ रहा हो, कटर कटर आवाज़ कर रहा हो, कहीं से कुछ नहीं। ठीक है, पहिए के अंदर कहाँ आवाज़ है वो दिखाते हैं। तो मेरे दोस्त, हमने देखिए इसके लिए ये खोल दिया है इस पॉकेट, और इधर देखिए मेरे दोस्त, पहिया भी खोल दिया है, यानी पहिया खोल दिया है। इसमें समस्या क्या है, इसके बेयरिंग के बोर ढीले हैं। ठीक है, हम आपको दिखा दें थोड़ा सा। तो इसमें क्या है, जैसे इसको कभी निकालना हो तो हम ऐसे जब भी निकालते हैं तो सपोर्ट यहाँ पर दे करके तब निकालते हैं। ऐसे सपोर्ट को दे के निकालते हैं कि जिससे कि उस पर दाग ना हो। ठीक, आप देखिए ऐसा है, अगर इसको हल्के हाथ से मार दे तब भी यानी निकाला है, कोई इसमें ज़्यादा दम नहीं हो। इधर देखिए, इसका बोर जो है यहाँ पर ढीला है। मेरे दोस्त देखिए, यहाँ अंदर वाली जगह बिल्कुल ढीला है, इस कारण से ये प्रॉब्लम है। आपको थोड़ा सा बेयरिंग हम बेयरिंग निकाल के तब दिखाते हैं। मेरे दोस्त देखिए, हाथ से ऐसे चला गया। ठीक, इसको थोड़ा टाइट होना चाहिए। सल्यूशन क्या है मेरे दोस्त, इसमें या तो हम वैसे हम जो करते हैं, इसमें चारों ओर हल्का सा फेविक्विक लगाएंगे, क्योंकि बोर बहुत नॉर्मल सा ढीला है, और चारों ओर लगा करके तब इसको टाइट कर देंगे। और इसमें पहिए का भी बोर दिखा दे आपको। मेरे दोस्त देखिए, यानी इसमें कोई भी दम नहीं है, और देख लीजिए इसका बोर यानी बिल्कुल भी घिसा हुआ यानी महसूस हो रहा, यानी बिल्कुल ढीला है। और हम आपको थोड़ा सा दिखा दें, देखिए, यानी किसी प्रकार से कुछ भी नहीं, ऐसे हाथ से चला जा रहा। अब हम इसको टाइट करके तब दिखाते हैं। मेरे दोस्त देखिए, ये दूसरी साइड का है, लेकिन ये बोर सही लग रहा, लेकिन इसका उस साइड है, ये वाला बड़ा बोर जो है लूज है, तो इसमें वही फेविक्विक लगा करके तब दिखाते हैं। मेरे दोस्त देखिए, फेविक्विक लगाना है और इसको ऐसे चारों ओर ऐसे ऐसे फैला देना, और पहिए को इधर कोने साइड बिल्कुल नहीं डालना, यहाँ नहीं डालना है, चारों ओर लगाना चाहिए, यानी पूरे तरफ चारों ओर फैला देना है। देखिए मेरे दोस्त, यानी जिस तरीके से हमने चारों ओर फैला रहे हैं। ठीक, अब ये अपना लेयर बना लेगा। एक बार हल्का सा और लगा देंगे। अब इसको हमने पहिए को इस तरीके कर देते हैं। अब हम इस पॉकेट में लगाते हैं, इस पॉकेट वाली। देखिए मेरे दोस्त, हमने एक बूंद डाल दिया, एक बूंद से धीरे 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 यानी चारों ओर मिला लेना है हमको, यानी फैला देना इसको चारों ओर। अब मेरे दोस्त क्या है कि अब इसको हमने लगा दिया। अब यहाँ पर डिस्टेंट पिन लगा करके
मेरे दोस्त एक डिस्टेंस पिन लगा करके इसको, और मेरे दोस्त देखिए मेरे दोस्त, ग्रीस भर दिया है इधर अच्छे से पूरी तरह से। और देखिए ऐसा नहीं कि ये बिल्कुल प्यार से जा रही हो, जैसे टाइट होना चाहिए उस तरीके से टाइट। ठीक, अब ये टाइट हो गया। अब आपको हम इस पॉकेट वाली टाइट करके तब दिखा। मेरे दोस्त देखिए, ग्रीस को भरने का तरीका होता है कि अगर हम इधर से ही भर दें कस के, यानी दबा करके, तो उस साइड अच्छे से आराम से आ जाती है। इधर देखिए पूरी ग्रीस इधर आ गई है। ठीक, तो यानी ज़्यादा हमको फिर छेड़ने की ज़रूरत नहीं होती। ठीक है, और इस तरीके से यानी ग्रीस इसमें भर दिया गया। ठीक, तो मेरे दोस्त देखिए इधर भी हम थोड़ा सा तो मेरे दोस्त ये टाइट लगा दिया। अब आपको हम पहिया बांध करके सेट करके तब चला के दिखाते हैं। मेरे दोस्त देखिए आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आ रही है और इस तरीके से बाइक चल रही है, आवाज़ बिल्कुल भी। बाइक वाले भाई भी थे तो वो बोल रहे हैं कि अब आवाज़ बिल्कुल नहीं। मेरे दोस्त देखिए अब आवाज़ बिल्कुल ज़रा से भी आ नहीं रही। पहले के समय में कटर जो होती थी आवाज़, अब सही हो गई। ये भाई साहब की बाइक है और हम पूछेंगे, भैया बता दीजिए आपकी बाइक क्या प्रॉब्लम सही हो गई कि नहीं? भाई साहब बहुत परेशान थे, कम से कम कानपुर के 10 मिस्त्री को दिखाया मैंने इसको, लेकिन प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही थी। फिर अंततः मुझे जानकारी दी कि आपके पास ज़रूर सही हो जाएगी, फिर आपके पास आए और पहले ही बार में ही तुरंत आधे घंटे के अंदर आपने बनाकर बिल्कुल ओके, बिल्कुल 100% ओके हो गई। तो मेरे दोस्त देखिए जो भी जानकारी थी हमने आप सभी लोगों को बताना चाहा। वीडियो पसंद है उसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार दोस्तों।